नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका सहयोगी, आपका व्यवसायिक सलाहकार आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम के बारे में। दोस्तों, आप कोई भी बिजनेस सेट करना चाहते हैं, किसी भी लोकेशन पे सेट करना चाहते हैं, तो आपको पहले पता होना चाहिए कि वहां पर क्या क्या लाइसेंसेस है उस बिजनेस में, क्या क्या अप्रूवल लेने पड़ेंगे, किस किस मिनिस्टर से अप्रूवल लेने पड़ेंगे। तो ये कैसे पता चले? तो एक कॉमन पर्सन या कॉमन बिजनेस पर्सन जब तक वो कंसल्टेंट के पास जाता नहीं तो उसको पता नहीं चल पाता कि कहाँ अप्रूवल रहना चाहिए, कौन सा स्पेसिफिक अप्रूवल चाहिए हमें। तो ये नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। तो नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम है, इसमें के अंदर आप जो भी रिक्वायरमेंट है, उसमें फ्रिक्वेंटली आज क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को आप फिल करते चले जाइए। उसके बाद आपको रिक्वायरमेंट पता चल जाएगा क्या कौन से जगह पे अप्रूवल लेना है, किस किस मिनिस्ट्री से अप्रूवल लेना है, कौन कौन से एप्लीकेशन फॉर्म लगेंगे, कैसे फीस पे का पेमेंट होगा। तो ये सारे सिस्टम आपको पता चल जाएगा। दैट इज अ नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम। आपको अलग अलग जगह नहीं जाना है, आपको एक ही जगह पे सब कुछ आपको एक जगह अरेंज करके मिल जाएगा। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि आपको डिफरेंट डिपार्टमेंट का अप्रूवल नहीं लेना पड़ेगा, लेकिन आपको सब एक ही प्लेटफॉर्म के अंदर मिल जाएगा और सारे अप्रूवल सिस्टम को एक ही जगह आप ट्रैक कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं, स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो बड़ा ही अच्छा सिस्टम है। तो आइए सबसे पहले हम लोग जानते हैं नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम होता क्या है। नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो एक गाइडेंस देता है इन्वेस्टर को कि आप अगर कोई भी बिजनेस रिक्वायरमेंट आपकी क्या है, अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या क्या अप्रूवल की जरूरत है। तो ये आइडेंटिफाई करवाता है कि क्या क्या बिजनेस अप्रूवल लगेंगे, क्या क्या रिक्वायरमेंट है आपके। तो ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू एक गाइडेंस दिया जाता है। और करेंटली जो है अभी ये 32 सेंट्रल डिपार्टमेंट जो है हमारा और 14 स्टेट गवर्नमेंट में ये इस प्लेटफॉर्म पे अभी लाया गया। धीरे धीरे इसका पर्पस है कि इंडिया के मतलब सारे सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट उस पे मिनिस्ट्री में और जितने भी स्टेट है इंडिया के, सारे स्टेट के को अंदर इस प्लेटफॉर्म के अंदर लाया जाए। तो ये प्लेटफॉर्म है जो एज एडवाइजरी टूल गाइड करता है। तो एडवाइजरी टूल टू आइडेंटिफाई अप्रूवल को आइडेंटिफाई करने का बेस्ड ऑन द जो यूजर्स जो है, अगर बिजनेस जिसको स्टार्ट करना है तो वो क्या करेगा, अपना इनपुट है जो भरेगा, उसके बाद एक गाइडेंस रूप में उसके पास डिटेल आ जाएगी कि आपको ये अप्रूवल की जरूरत है। अब प्रश्न ये उठता है कि नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम क्यों इंट्रोड्यूस किया गया और इसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है इस पोर्टल को लाने का। तो ये जो सिस्टम है इसका कंसेप्ट इसी है कि बिजनेस का जो रेगुलेटरी अप्रूवल और रजिस्ट्रेशन के जो प्रोसेस है उसको आसान बनाया जाए और एक सिंगल लोकेशन हो जहां इसके थ्रू सब कुछ गाइडेंस दिया जाए। इसका ऑब्जेक्टिव, इस ऑब्जेक्टिव के साथ सेटअप किया गया इसको कि सिंगल विंडो मैकेनिज्म होगा। सारे सर्विसेज जो सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट मिनिस्टर्स डिपार्टमेंट है उसके सारे सर्विसेज को इंटीग्रेट करते हुए सिंगल विंडो मैकेनिज्म के थ्रू इसको प्रोवाइड किया जाए। ये वन स्टॉप शॉप, अगर दुकान में आप जाते हैं, अगर एक ही दुकान में आपको सब कुछ मिल जाए तो आपके लिए सबसे बेहतर है। तो वन स्टॉप शॉप है, जितने भी आपके प्री ऑपरेशनल अप्रूवल, आपको बिजनेस स्टार्ट करने के पहले के जितने अप्रूवल है, परमिट जितने हैं इंडिया में, तो उस सब के लिए एक ही जगह आपको सब कुछ मिल जाएगा, जैसे वन स्टॉप शॉप। और दैट इज इफिशिएंट, कन्वीनियंट, ट्रांसपेरेंट एंड इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक सर्विस है इन्वेस्टर, इंडस्ट्रीज एंड बिजनेसेस के लिए। एक यूनिफॉर्म एंड सीमलेस एक्सपीरियंस बिजनेस यूजर्स के लिए है, एक ही जगह सब कुछ मिल जाएगा। सीमलेस एक्सपीरियंस मतलब आपको डिजिटली सब कुछ सारा गाइडेंस यहाँ पर मिल जा रहा है। क्या क्या सर्विसेज इस सिंगल विंडो सिस्टम पर अवेलेबल है। तो सिंगल विंडो सिस्टम पे सबसे पहले देखिए ये सर्विसेज जो है, देखिए आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिक्विजिट प्री एस्टैब्लिशमेंट एंड प्री ऑपरेशनल अप्रूवल रजिस्ट्रेशन फॉर सेटिंग अप ए बिजनेस यूनिट इन इंडिया। इंडिया में कोई बिजनेस सेट करना चाहते हैं, उसके पहले अगर एस्टैब्लिशमेंट करने के पहले क्या अप्रूवल चाहिए, आपको क्या लाइसेंस चाहिए, या फिर बिजनेस को ऑपरेशन को स्टार्ट करने के वाले क्या अप्रूवल और रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट होती है। तो इस सारे को आइडेंटिफाई करता है इस सिस्टम पे, आपके इनपुट के द्वारा ये आइडेंटिफाई करता है। दूसरा, सजेस्टेड अप्रूवल एंड रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म बताता है कि कौन से एप्लीकेशन फॉर्म में जाएंगे, क्या क्या डिटेल जाएंगे, यहां से इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप जा सकते हैं।
डिजिटल रिपोजिटरी, डिजिटली आपके सारे डॉक्यूमेंट को स्टोर करके एक डिजिटली रिपोजिटरी के रूप में वर्क करता है। स्टोरिंग डॉक्यूमेंट रिलेटेड टू अप्रूवल रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग जितने भी डॉक्यूमेंट है, इसका डिजिटल रिपोजिटरी के रूप में फॉर्म में काम करता है। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको एक जगह सेफ रहते हैं, यहाँ पर स्टोर रहते हैं। उसके बाद जो भी प्रोसेसिंग फी होता है अप्रूवल रजिस्ट्रेशन का, उस इस प्लेटफॉर्म के थ्रू हो जाता है। इसके बाद आप पोस्ट एप्लीकेशन ट्रैकिंग एंड स्टेटस अपडेट एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद यहां पर चेक कर सकते हैं। तो ये सर्विसेज है जो इस प्लेटफॉर्म के द्वारा प्रोवाइड की जा रही है। आप देखेंगे अप्रूवल किस तरह के अप्रूवल होते हैं यहाँ पे। तो नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम, यहाँ पर अप्रूवल का मतलब क्या है? तो यहाँ पर अप्रूवल का मतलब ये है कि जितने भी रेगुलेटरी अप्रूवल, रजिस्ट्रेशन और परमिट जो रिक्वायर्ड है, कोई भी बिजनेस कमेंस करने के पहले जो भी अप्रूवल की रिक्वायरमेंट, यहाँ पर अप्रूवल का मतलब वो चीज है। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि हाउ मेनी मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट और स्टेट सिस्टम ये नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम से इंटीग्रेट है। तो यहाँ पर बताया गया है कि नो योर अप्रूवल के बाय ए मॉड्यूल जो इसका है, आगे इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो इसके अंदर 32 सेंट्रल डिपार्टमेंट और 14 स्टेट्स है। तो इसके जो क्या क्या अप्रूवल की रिक्वायरमेंट है वो सारा डिटेल यहाँ पर इसके थ्रू, विंडो के थ्रू आपको मिल जाएगा। However, there may be other approval required that our investor may like to check at their own discretion. Currently पोर्टल जो देखिए, करंटली जो पोर्टल जो है ये अभी एप्लीकेशन फॉर द अप्रूवल 18 सेंट्रल डिपार्टमेंट और 8 स्टेट गवर्नमेंट, अभी स्टेट का नाम भी बता देंगे हम लोग आगे। तो उसके लिए ये सिस्टम वर्क कर रहा है। What type of the approval can be applied for on the national single window system? तो pre-establishment and pre-operation approval required for a business unit provided by the onboarded ministry or department states can be applied for through the portal. तो pre-establishment करने के पहले और ऑपरेशन स्टार्ट करने के पहले जो जो रिक्वायरमेंट अप्रूवल की जरूरत है वो इस पोर्टल के थ्रू हम अप्लाई कर सकते हैं। एक क्वेश्चन है कि डू आई नीड टू रजिस्टर ऑन नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम बिफोर अप्लाइंग फॉर एनी सर्विसेज? तो यस जी, हाँ जी, बिजनेस यूजर या इन्वेस्टर जो है उसको रजिस्टर करना पड़ेगा। यहाँ पर लिंक आएगा, वहां पर रजिस्टर कीजिए। बिफोर अप्लाइंग एनी सर्विस फ्रॉम द पोर्टल यूजर रिक्वायर एक मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको रजिस्टर करना होगा। द स्टेट आई वांट टू इन्वेस्ट इन नोट इन लिस्ट इन द नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम। नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम में मान लीजिए किसी स्टेट का लिस्ट नहीं है तो उसमें क्या करना है? तो करेंटली जो है नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम लगभग 14 स्टेट्स के जो अप्रूवल है उसको यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन मान लीजिए सपोज आप किसी स्टेट में वर्क कर रहे हैं जहां पर लिस्ट में नहीं है, तो अप्रूवल द एप्लीकेंट इज लुकिंग फॉर मेनी मे करेंटली नोट बी पार्ट ऑफ द अप्रूवल एंड रजिस्ट्रेशन प्रोवाइडेड बाय द NSWS। तो वहां पर आपको इसके थ्रू नहीं, डायरेक्टली आपको करना पड़ेगा। धीरे धीरे और भी स्टेट्स को इसमें इंक्लूड किया जाएगा। पार्टिसिपेटिंग स्टेट इसमें जो अभी जो इस पर वर्क कर रहे हैं, पोर्टल पर हम जाएंगे आप, तो आप इसका शुरू में आप इसका वेबसाइट देख रहे होंगे, फिर से मैं बता दूंगा। तो इसमें जो स्टेट अभी इंक्लूड है आंध्र प्रदेश, आसाम, गोवा, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, उड़ीसा, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड एंड उत्तर प्रदेश जो है अभी इस सिस्टम पे आया हुआ है। Who is the final approving authority for the grant of the applied approval? ये क्वेश्चन मायने रखता है, क्योंकि देखिए फाइनल अथॉरिटी जो है आपका रेस्पेक्टिव जो मिनिस्ट्री है और डिपार्टमेंट है उसी के पास है। एज पर जो डिफाइंड प्रोसेस एंड रिक्वायरमेंट है, दिस इज ओनली गाइडिंग रिक्वायरमेंट। आपको एडवाइस दिया गया, आपको गाइड किया गया और एक सिंगल वन स्टॉप शॉप प्रोवाइड किया गया। अब इसमें कुछ जो टूल्स हैं जो यूज होते हैं, जैसे कि इंटेलिजेंट KYA सिस्टम, तो ये यूजर फ्रेंडली टूल है जो आपको आइडेंटिफाई करता है कि सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट अप्रूवल रिक्वायर्ड है, क्या क्या है। इंटेलिजेंस क्वेश्चन इसमें सेट किया गया, कैप्चर इंफॉर्मेशन कैप्चर करता है आपसे, आपके इनपुट के बेसिस पे, और आपको आइडेंटिफाई करके गाइडेंस करता है कि क्या है। दैट इज इंटेलिजेंट KYA सिस्टम। दूसरा यूनिफाइड इंफॉर्मेशन कैप्चरिंग सिस्टम, तो ये जो प्रोवाइड करता है सिंगल यूनिफाइड इंटरफेस आपको प्रोवाइड करता है फॉर वेरियस अप्रूवल।
अवेलेबल ऑन द प्लेटफॉर्म। एंड इसका एम ये है कि रिड्यूस डुप्लीकेशन ऑफ द एफर्ट्स इन्वॉल्व। बार बार एक ही इंफॉर्मेशन को हर अथॉरिटी को देना पड़ता है, तो जो एक्स्ट्रा डुप्लीकेशन ऑफ द एफर्ट्स लगता है उसको रिड्यूस करता है। दैट इज यूनिफाइड इंफॉर्मेशन कैप्चरिंग सिस्टम के बेस पे है। डैशबोर्ड इसका जो है, डैशबोर्ड पर आप जो अप्रूवल है उसको आप ट्रैक कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं। अंडर द सिंगल कंसोलिडेटेड व्यू आपको यहाँ पे मिल जाएगा। रियल टाइम स्टेटस अप्लाइड अप्रूवल्स का यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। दैट इज द डैशबोर्ड फैसिलिटी। सिक्योर डॉक्यूमेंट रिपोजिटरी, तो सिक्योर ऑनलाइन स्टोरेज होगा आपके सारे डॉक्यूमेंट का। अटैच टू द मल्टीपल एप्लीकेशन टू द स्टेट सेंट्रल मिनिस्ट्री, दिस इज एक्सेसिबल थ्रू योर डैशबोर्ड एंड सर्टिफिकेट issued by the respective authority are automatically stored for ease of access. Thank you so much for watching this video. In case of you have any query in this regard, you may refer frequently asked question on www.nsws National Single Window System .gov.in। तो इस पर आप जाके फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन भी देख सकेंगे। और अप्रूवल जो मतलब ये वेबसाइट अभी अपडेटेड होते चला जाएगा और ज्यादा से ज्यादा अप्रूवल इसमें आता चले जाएगा। नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखेंगे कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन करते हैं और क्या क्या अप्रूवल यहाँ पर मिल सकते हैं। ऐसे सेंट्रल में तो आपको लगभग लिस्ट सामने, लेकिन स्टेट वाइज फिर थोड़ा सा बहुत लेंदी अप्रूवल की लिस्ट आ जाएंगे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।